لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله حج البيت من استطاع إليه سبيلا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين मेरे बुजुर्गों, दोस्तों, भाइयों और बहनों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं सबसे पहले आप तमाम हजरात को इस बात की तहे दिल से मुबारकबाद पेश करता हूं कि अल्लाह तबारक व तआला ने आपको हज बैतुल्लाह की सआदत हासिल करने का अज़्म व इरादा अता फरमाया और आज आप हजरात यहां इसी मुकद्दस फरीजे की अदायगी के इंतजाम के लिए और उसका तरीकेकार समझने और तय करने के लिए यहां जमा हुए हैं। जमीयत तालीमुल कुरान इस बात पर मुबारकबाद की मुस्तहिक है कि उसने साल हर साल से अल्लाह जल्ला जलालहू के मेहमानों की खिदमत, उनकी तरबियत और उनके दरमियान नज़्म व ज़ब्त पैदा करने का ऐसा सिलसिला शुरू किया हुआ है जो इंशाअल्लाह दुनिया और आखिरत में उनके लिए सआदत का बाइस है। अल्लाह तबारक व तआला ने आप हजरात को इमसाल हज बैतुल्लाह की सआदत के लिए इंशाअल्लाह चुना है और ये इतनी बड़ी नेमत और दौलत है जिस पर अल्लाह जल्ला जलालहू का जितना शुक्र अदा किया जाए कम है। एक जमाना था जब बैतुल्लाह शरीफ से दूर रहने वाले मुसलमान सारी उम्र इन मुकद्दस मकामात की जियारत के लिए तड़पते थे और सारी उम्र उसके लिए पैसा पैसा जोड़कर वहां जाने की तैयारी किया करते थे, लेकिन सफर इतना दुश्वार गुजार था, इतना लंबा था कि लोग जब अपने घरों से रवाना होते तो ये सोचकर रवाना होते थे कि पता नहीं वापस आना हो कि ना हो। अल्लाह तबारक व तआला ने अब सफर और मुआकलात के
تیز رفتار ذرائع کے ذریعے اس عبادت کو آسان بنا دیا کہ آدمی مہینے سوا مہینے کے اندر بیت اللہ شریف کی حاضری، حج بیت اللہ، روضہ اقدس کی زیارت اور ان تمام سعادتوں سے بہرہور ہو کر اطمینان سے گھر واپس آ جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ اس نے یہ توفیق عطا فرمائی. سب سے پہلے تو میں آپ سب حضرات کو مبارکباد کے ساتھ یہ دعوت دیتا ہوں کہ ہر شخص کو جسے حج بیت اللہ کا جس نے ارادہ کیا ہے، پہلے قدم پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس کی توفیق عطا فرمائی. نہ جانے کتنے لوگ ہیں کہ دولت کے خزانے گھر میں بھرے پڑے ہیں، اپنے تجارتی مقاصد کے لیے دنیا بھر کے دورے اور سفر ہوتے ہیں، لیکن بیت اللہ کی حاضری کا ارادہ کرنے کی توفیق نہیں ہوتی. اور اس کے نتیجے میں نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشاد کی ہوئی اس وعید کا مصداق بنتے ہیں جس میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص کے پاس حج کرنے کی گنجائش ہو پھر بھی وہ حج نہ کرے اور حج کیے بغیر مر جائے تو اللہ تعالیٰ کو اس کی کوئی پرواہ نہیں کہ وہ یہودی ہو کر مرا یا نصرانی ہو کر مرا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ حضرات کے دل میں یہ داعیہ، یہ شوق، یہ جذبہ، یہ عزم، یہ ولولہ پیدا فرمایا کہ اس کے مقدس گھر کی حاضری ہو، حج بیت اللہ کی ادائیگی ہو اور ان مقامات مقدسہ کی برکات سے آپ فیضیاب ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ اس ارادے میں برکت عطا فرمائے، سہولت عطا فرمائے اور اس کو اپنی بارگاہ میں شرف قبول عطا فرمائے. حج کو جانے سے پہلے چند باتیں آپ حضرات کی خدمت میں گوش گزار کرنی ہیں کہ اگر ان کا خیال رہے تو انشاءاللہ یہ سفر سعادتوں کا سفر ہے، برکتوں کا سفر ہے، رحمتوں کا سفر ہے، زندگی کا سب سے زیادہ یادگار ترین سفر ہے. یہ اس وقت جبکہ انسان نیک نیتی سے صرف اللہ جل جلالہ کو راضی کرنے کی غرض سے، اس کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے یہ سفر اختیار کرے، تو حدیث میں جو میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی، نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من حج فلم یرفث ولم یفسق رجع کیوم ولدته امه. جو شخص حج کرے اس طرح کہ نہ تو اس حج کے دوران اس کے قول و فعل سے کسی بے حیائی کا ارتکاب ہو اور نہ اس سے کوئی گناہ سرزد ہو اس سفر کے دوران، تو وہ اس طرح لوٹ کر آئے گا جیسے کہ آج اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا، گناہوں سے پاک، خطاؤں سے پاک. اگر پچھلی زندگی میں بے اعتدالیاں ہوئی ہیں، گناہ ہوئے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان سب کو نام اعمال سے مٹا دے گا اور اس طرح آئے گا جیسے آج ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا. لیکن دو شرطیں بیان فرمائیں، ایک یہ کہ کوئی بے حیائی کا کام قول و فعل سے نہ کرے اور دوسرا یہ کہ کوئی گناہ نہ کرے. اور اشارہ ہے در حقیقت یہ قرآن کریم کی ایک آیت کی طرف جس میں قرآن کریم نے فرمایا فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج، کہ حج میں بے حیائی کا کام نہیں کرنا، گناہ نہیں کرنا، لڑائی جھگڑا نہیں کرنا. یہ تین چیزیں قرآن کریم نے بیان فرمائی ہیں کہ ان تین چیزوں سے پرہیز کرنا ہے حج کے سفر کے دوران، تو اللہ تبارک و تعالی حج کی صحیح برکتیں اور رحمتیں عطا فرمائیں گے.
इन्हीं तीन चीजों के बारे में चंद गुजारिशें आप हजरात से करनी है। पहली बात तो यह कि यह इबादत जो आप अंजाम देने जा रहे हैं ये एक अजीब आशिकाना इबादत है। आप अब तक जो इबादतें अंजाम देते हैं, नमाज हो, रोजा हो, जकात हो, उनकी और शान है और इस हज की और शान है। ये एक आशिकाना इबादत है जिसमें एक इंसान अपने परवरदिगार के इश्क में दीवानगी इख्तियार करते हुए उसके घर का सफर करता है। जब एक खास हद पर पहुंचता है तो अल्लाह तबारक व तआला के लिए उसकी रजामंदी और खुशनुदी हासिल करने के लिए अपनी दुनियावी लज्जतों को, दुनियावी जेबो जीनत को खैर बाद कह देता है। वो कपड़े जो सारी उम्र पहनता आया था वो कपड़े उतर जाएंगे और दो सादा चादरों के अंदर इंसान मलबूस हो जाएगा। एहराम की चादरों के अंदर, वो एहराम की चादरें जो उसको कब्र में सोने का लिबास याद दिलाएगी कि इसी लिबास के अंदर कब्र में जाकर सोना है। उन दो चादरों में मलबूस होगा, सिला हुआ कपड़ा पहनना हराम, खुशबू लगाना हराम, जेब व जीनत के और जो काम होते हैं वो मना। तो इस तरह एक दीवानगी के आलम में जैसा कि एक आशिक जार अपने महबूब के कूचे का तवाफ करने के लिए निकला है तो उसके बाल पर आगंदा, उसका लिबास सादा, उसका जिस्म वो बादापात मैला कुचैला। हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अल हाज जो शाइस उत्तफिक, हकीकी माना में हाजी वो है जिसके बाल परागंदा हो और उसके जिस्म पर मैल हो। आम हालात में मैल को पसंद नहीं किया गया, कहा गया भाई जब भी मैल हो जाए गुस्ल करो, अपने आप सफाई करो, सुथराई करो, पाकी हासिल करो। लेकिन हज की हालत में पसंदीदा हाल यह है कि बाल परागंदा है और जिस्म मैला कुचैला है, उसके ऊपर मिट्टी की तहें जमी हुई हैं। तो ये एक दीवानगी का आलम है जो अल्लाह तबारक व तआला के रास्ते में इंसान इख्तियार कर रहा है। अलहाज जो शाइस उत्तफिक, और जबान पर एक ही पुकार है कि लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन अलहमद व नियमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। क्या परवरदिगार मैं हाजिर हूं, तेरा कोई शरीक नहीं, मैं हाजिर हूं। और ये जवाब है उस पुकार का जो हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने लगाई थी, जिसका कुरान करीम में जिक्र है कि उन्होंने लोगों को कहा था कि आओ और इस बैतुल्लाह का तवाफ करो, बैतुल्लाह का हज करो। ये करने के बाद एक इबादत है कि बैतुल्लाह के गिर चक्कर लगा रहा है इंसान, एक इबादत है कि सफा और मरवा के दरमियान दौड़ लगा रहा है। बजाहिर देखो तो अकल के एतबार से कोई वजह समझ में नहीं आती कि आदमी दो पहाड़ों के दरमियान क्यों दौड़ लगाए। इस बात की अकल में कोई वजह समझ में नहीं आती कि एक अच्छा खासा अकलमंद पढ़ा लिखा तालीम याफ्ता महजब शायस्ता आदमी हाथ में कंकरियां उठाकर पत्थर को मार रहा है। बजाहिर अकल में नजर बात नहीं आती, लेकिन दिखाना इस सारी इबादतों से यह है कि इंसान दर हकीकत बंदा है अल्लाह का। अल्लाह ताला जब कोई किसी बात का हुक्म दे तो इसकी परवाह किए बगैर कि वो बात अकल में आ रही है या नहीं आ रही, इंसान उस काम को कर रहा है, चाहे उसका फायदा समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा, उसकी वजह समझ में आ रही है कि नहीं आ रही। इस इबादत में हज के दौरान अल्लाह ताला ने कदम कदम पर जो जिंदगी के मारूफ कायदे हैं कदम कदम पर उनको तोड़ा है। आम हालात में आप जानते हैं, हर मुसलमान जानता है कि बैतुल्ला शरीफ में, मस्जिद हराम में एक नमाज का सवाब 1,00,000 नमाजों के बराबर है। लेकिन 8 तारीख को, ज़िलहिज्जा की 8 तारीख को तमाम हाजी जो मक्का मुकर्रमा में रह रहे थे और 5 नमाजें मस्जिद हराम में अदा कर रहे थे,
एक नमाज पर 100,000 नमाजों का सवाब मिल रहा था, उनको हुक्म है कि हराम छोड़ दो, मस्जिद हराम से निकल जाओ। मक्का मुकर्रमा छोड़कर मीना में, मीना की अब तो वो आबादी बन गई, पहले सहरा था, वहां मीना के अंदर जाकर वहां मुकीम हो जाओ। 8 तारीख को जोहर से लेकर और 9 तारीख की फजर तक मीना में रहो। क्या करें मीना में? मीना में करने का उस दिन कोई काम नहीं, ना कोई रमी है, ना कोई और मनासिक में से कोई और मनसिक है। बस कहना यह है कि 5 नमाजें यहां जंगल में अदा करो, यानी हराम मस्जिद हराम को छोड़ो और आकर मीना के अंदर पड़ जाओ और 5 नमाजें यहां अदा करो। क्यों? ताकि तुम्हारे दिल में यह ख्याल पैदा ना हो जाए कि मस्जिद हराम में अपनी जात में कुछ रखा है। अरे अपनी जात में किसी पत्थर में किसी इमारत में कुछ नहीं रखा, जो कुछ है वो हमारे हुक्म में है। जब तक हमने हुक्म दिया था उस वक्त तक मस्जिद हराम में 1 नमाज का सवाब 100,000 नमाजों के बराबर था, और जब हमने कह दिया कि अब जाओ जंगल में जाकर पढ़ो, तो अब जंगल में जाकर पढ़ने के अंदर 100,000 नमाजों का सवाब है। अगर कोई शख्स ये कहे कि साहब मैं क्यों मस्जिद हराम के आकर सवाब क्यों छोड़ू और मैं तो ये 5 नमाजें यही पढ़ूंगा, तो वो अल्लाह का नाफरमान है, कायदे को तोड़ दी। आम दिनों में हुक्म यह है कि हर नमाज अपने वक्त पर अदा करो, वक्त से सरे मुंह इन्हराफ ना होना चाहिए। नमाज कजा करना बड़ा जबरदस्त गुनाह है, लेकिन अरफात में और मुज़दलिफा में हुक्म यह है कि मगरिब का वक्त आ रहा है, जाने दो। मगरिब के वक्त मगरिब की नमाज पढ़ना जायज नहीं, मगरिब की नमाज ईशा के साथ मिलाकर पढ़ी जाएगी। कायदे को तोड़कर यह बताया जा रहा है कि इस कायदे में अपनी जात में कुछ नहीं रखा, जो कुछ है मेरे हुक्म में है। जब तक मैंने कहा था कि मगरिब की नमाज जल्दी अदा करो, जल्दी अदा करनी थी, जब मैंने कहा कि ईशा के साथ अदा करो तो उसको ईशा के साथ ही अदा करना है, यही बंदगी का तकाजा है। कदम कदम पर यह कानून तोड़कर अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को बंदगी सिखाई है इस हज की इबादत। लिहाजा जब बंदगी सिखाई है और उसका मकसद ही यह है कि हमारे हुक्म के आगे अपने अकली घोड़े मत दौड़ाओ, लिहाजा जब हज करने निकले हो तो जिस तरह कहा गया है उसी तरह करो, और जो तरीका बताया गया है वही तरीका इख्तियार करो। अपनी तरफ से अकल लगाकर कि साहब ये क्यों है और ये क्यों नहीं, और इसमें तो फला मसलियत हो सकती है, इसमें फला हिकमत हो सकती है, ये सारी हज की बुनियादी फलसफे के खिलाफ है। आज क्योंकि जमाना अपने आप को कहता है अकल का जमाना, तदब्बुर और तफक्कुर का जमाना, इस वास्ते कदम कदम पर जो इबादतें हैं उनके बारे में इंसान सोचता है ये क्यों, अपनी अकल लड़ाकर और जो बने हुए कायदे हैं जो शरीयत ने हज का तरीका बताया है उससे इन्हराफ करने लगते हैं अपने अकल की बुनियाद, और कहते हैं कि साहब अगर कहो कि भाई नहीं ये तो तरीका हज का नहीं है या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ तरीका नहीं है, तो जवाब ये मिलता है साहब हमारी शरीयत में बड़ी आसानियां हैं, अल्लाह ताला बड़ा गफूर रहीम है, हमारी नीयत ठीक है और नीयत ठीक है तो इस वास्ते अमल भी ठीक है। अरे हज का तो मकसद ही यह है, तुम्हें यह सिखाया जा रहा है कि जो बताया जाए वो करो, अपनी अकल से कोई नया रास्ता निकालकर उसकी पैरवी करना ये कोई हज का तकाजा नहीं है। अगर अपनी अकल पर चलना है तो हज पर जाने की जरूरत ही क्या है, ये तो सारा काम ही अकल के खिलाफ है। ये पहाड़ों के दरमियान दौड़ना और पत्थरों को कंकड़ियां मारना और मैदान में जाकर जमा हो जाना और बैतुल्लाह के गिर्द तवाफ कर देना, ये कौन सी अकल की बात है? लेकिन ये सिर्फ अल्लाह जल्ला जलालुहु की बंदगी का, उसके साथ इसको मोहब्बत का तकाजा है। लिहाजा हमारे माशरे में आज ये बात, पहले जमाने में जब लोग हज को जाते थे कदम कदम पर सीखा करते थे भाई ये कौन सा ये तरीका, इसमें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या तरीका बताया है उसके मुताबिक अमल करें। अब कोई परवाह नहीं, किसी बात की परवाह नहीं, और
कहते हैं कि बस हज कर लो, सफर में पहुंच गए, किस तरीके से करो, क्या उसके आदाब है, क्या उसकी शरायत है, क्या अहकाम है, उसकी तरफ ध्यान नहीं करते लोग। अगर दिमाग में आ गया भाई कि रमी जो है वो करने में बड़ी मशक्कत होती है और उसमें अंदेशा है, बहुत ज्यादा हुजूम होता है, लिहाजा अपना वकील बना दिया किसी को कि भाई तुम करते आना। और ये तो पता नहीं सारी कितना लोगों में मशहूर हो गई बात कि औरतों की तरफ से मर्द रमी कर दे जाकर, उसको वकील बना दिया आपने तो कि तुम जाकर रमी कर देना। इसकी परवाह नहीं कि भाई किन हालात में वकील बनाना जायज है, किन हालात में जायज नहीं। शरीयत का हुक्म यह है कि जब तक कोई इंसान अपने कदमों से चलकर जमरात तक जा सकता हो उस वक्त तक उसके लिए किसी को वकील और नायब बनाना जायज नहीं, मर्द हो या औरत हो। अब अपनी तरफ से कि साहब वो तो बड़ा हुजूम है वहां पर, लिहाजा इस वजह से हम तो किसी को वकील बना देते हैं। मेरे वाले माजिद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो एक मरतबा हज में थे तो एक बहुत मारूफ आदमी जो पढ़े लिखे भी मशहूर थे और पाकिस्तान के एक सियासी लीडर भी थे, वो उनसे मुलाकात हो गई मीना में, वैसे जिक्र आ गया तो उन्होंने कहा कि मैंने तो अपने किसी को अपने वकील बनाकर उसको भेज दिया कि वो रमी कर दे। वालिद साहब ने फरमाया कि भाई ये इस तरह तो रमी करना जायज नहीं होता, हर एक इंसान को खुद रमी करनी चाहिए। कहने लगे कि सब अल्लाह ताला सब कबूल करने वाला है, इन वाला अमाल बिन्नियात, अमाल जो है वो नियतों का के हिसाब से होते हैं, तो इस वास्ते अल्लाह मियां सब कबूल करते हैं। तो भाई साहब ने फरमाया जब अमाल नियतों से होते हैं तो आपको किसी को भेजने की जरूरत नहीं थी, यहीं बैठे बैठे नियत कर लेते कि साहब नियत कर ली हमने कि रमी कर ली, तो क्या जरूरत थी कि वहां किसी को भी भेजे। अरे जिस तरह कोई एक आदमी दूसरे की तरफ से नमाज नहीं पढ़ सकता, कहते भाई मेरा दिल नहीं चाह रहा, नमाज सुस्ती हो रही है, चलो मैं आज अपने बेटे को कह देता हूं तू पढ़ ले मेरी तरफ से, जिस तरह ये बात नहीं हो सकती उसी तरह हज के अरकान भी बिला उज्र किसी कोई दूसरा अदा नहीं कर सकता। लिहाजा ये बात, ये मसला मशहूर हो गया कि साहब तीसरे दिन जवाल से पहले रमी करके चले जाओ, और हालांकि हुक्म यह है कि जवाल के बाद रमी करो, जवाल से पहले जो रमी की जाए वो मोतबर नहीं शरीयत में, लेकिन लोग हैं कि परवाह नहीं करते, कुर्बानी पहले हो जाए और कुर्बानी बाद में हो और पहले आदमी हलाल हो जाए इसकी परवाह नहीं। गरज कदम कदम पर लोग जो है वो बने हुए तरीके की खिलाफ वर्जी करते हैं। तो भाई पहले पहली बात तो आप हजरात से याद करनी है कि जब अल्लाह ताला ने ये तौफीक दी है, अल्लाह ताला ने ये अज़्म अता फरमाया है, ये जज्बा अता फरमाया है, तो इस बात का एहतमाम करें कि हज उसके सही तरीके के मुताबिक अदा हो जिस तरह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया था। और ये जो अकली घोड़े लोग दौड़ाते हैं और अपनी अकूलू हर चीज में चलाते हैं तो इससे परहेज करें, क्योंकि ये सारी इबादत बंदगी की इबादत है, इसमें ये चूनो चरा की मजाल नहीं है कि ये क्यों है और ये क्यों नहीं है, ये तो बंदगी है, ये तो आशिकी है, इश्क है अल्लाह तबारक व तआला का। महबूब जिस बात का हुक्म दे, जिस तरीके को अख्तियार करने को कहे वही काम करना है, उसके खिलाफ वर्जी नहीं करना। तो अल्लाह तबारक व तआला इसकी तौफीक अता फरमाए, लिहाजा चाहिए कि जाने से पहले उसके सारे अहकाम और मसाइल अच्छी तरीके से समझ लें और कौन सा काम किस तरह करना है उसको जान लें। शरीयत ने बेशक खुद अपने तरीके में आसानियां दी हैं बाज मसाइल के अंदर कि भाई यहां दुश्वारी है, यूं नहीं है यूं कर लो, यूं नहीं है यूं कर लो, लेकिन जितनी आसानियां उसने दे दी उससे हटकर अपनी अकल से कोई आसानी तलाश करके हज के अहकाम में तरमीम करना ये बदतरीन गुमराही की बात है और इससे बचने की जरूरत है। दूसरी गुजारिश ये कि जैसा हदीस में फरमाया कि सफर है अल्लाह जल्ला जलालहू के इश्क मोहब्बत का,
उसकी राह में दीवानगी इख्तियार करने का। लिहाजा ये अजीब बात होगी कि आदमी हज का सफर भी कर रहा है और गुनाहों का इर्तिकाब भी जारी है। जो मुद्दत वहां पर गुजारनी है कम अज कम उसमें इंसान इस बात का एहतमाम कर ले कि अपनी आंख को, अपनी जबान को, अपने कान को, अपने आज़ा और जवारे को अल्लाह की नाफरमानी से बचाए। इसमें झूठ जबान से नहीं निकलेगा, इसमें गीबत जबान से नहीं निकलेगी, इसमें निगाह किसी गलत जगह पर नहीं पड़ेगी, इसमें गलत बात नहीं सुनी जाएगी। इस बात का एहतमाम फला फसूख का हज के अंदर फसूख की गुंजाइश नहीं। इस बात का एहतमाम कि नमाजें पाबंदी से अदा हों, वक्त पर अदा हों और जबान से कोई झूठ ना निकले, रिवत ना निकले, ये सब तमाम बातें। दूसरी चीज जो फरमाई लाजिदाल, झगड़ा नहीं, झगड़ा नहीं हज के रास्ते। यूं तो झगड़ा आम हालात में भी पसंद नहीं, लेकिन कुरान करीम ने खास तौर से हज के सफर में इसलिए जिक्र फरमाया कि जब आदमी हज में सफर करता है, दूसरे आदमियों के साथ सबका पेश आता है, तो तबीयत के खिलाफ बातें बहुत पेश आती हैं, खासतौर से साथियों से, रुफकाए सफर से। तो उसमें अगर आदमी अपने काबू में नहीं है तो वो लड़ाई झगड़े पर आमादा हो जाता है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये मुजाहदा तो करना होगा इस सफर में कि किसी के साथ लड़ाई नहीं, अगर लड़ाई का कोई सबब पैदा हो भी जाए तो खूब घूंट पी जाओ मगर लड़ाई का इर्तिकाब ना करो। यह भी बड़ा अहम मसला है जिससे बसा औकात हज हम लोग अपना खराब कर लेते हैं कि हज में चूंकि इज्तिमा होता है बहुत बड़ा, लाखों इंसानों का समंदर एक जगह से दूसरी जगह हरकत करता हुआ जाता है, लिहाजा उसमें बसा औकात आदमी की तबीयत झुंझला जाती है, गुस्सा आ जाता है और उसमें दूसरे की तकलीफ का एहसास दिल में बाकी नहीं रहता। सबसे एक बड़ा मुजाहदा यह है कि इस सफर के दौरान इस बात का एहतमाम करो कि अपनी जात से किसी भी इंसान को अदना तकलीफ ना पहुंचे, अदना तकलीफ ना पहुंचे। अगर अपनी जात से तकलीफ दूसरे को पहुंच गई, यानी किसी बंदे का हक तलब हो गया, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं अपना हक तो माफ कर दूंगा लेकिन मेरे बंदे का हक मैं माफ नहीं करूं। लिहाजा हज के दौरान ये धक्का पेल और ये दूसरों को कोहनी मारकर आगे बढ़ने की आदत और दूसरों के साथ इस तरह उलझने का अंदाज कि जिससे दूसरों को तकलीफ पहुंचे, ये हज का सवाब मलिया मेट कर देने के मुरादी। और अफसोस है कि इस तरफ तवज्जो हम लोगों को नहीं होती। देखो हजरे अस्वद इतनी बड़ी फजीलत की चीज है और उसको बोसा देना, हाथ लगाना, ये इतनी बड़ी फजीलत की चीज है कि हदीस में आता है कि हजरे अस्वद को जिस शख्स ने बोसा दिया तो अल्लाह तबारक व ताला उसके गुनाह माफ फरमा देते। और एक हदीस में है कि हजरे अस्वद का इस्तेलाम अल्लाह जल्ले जलालू से मुसाफहे के मुरादिफ है, जैसे किसी ने अल्लाह से मुसाफा कर लिया, ये हदीस में आता है। इतनी फजीलत है, लेकिन उसके बावजूद हुक्म शरीयत का यह है कि हजरे अस्वद पर अगर देखो कि वहां जाने के लिए किसी को धक्का देना पड़ेगा या किसी को खींचना पड़ेगा जिससे उसको तकलीफ पहुंचे, ऐसी सूरत में हजरे अस्वद का इस्तेलाम तुम्हारे लिए जायज नहीं।
کیوں؟ اس لیے کہ فضیلت حاصل کرنے میں فضیلت حاصل کرنا اتنا ضروری نہیں جتنا اللہ کے بندوں کو اپنی ذات سے تکلیف پہنچانے سے روکنا ضروری ہے. یہ حکم دے دیا. لہذا کوئی بھی حج کا رکن ہو اس کی ادائیگی میں اگر کسی دوسرے شخص کو آپ تکلیف پہنچائیں گے تو اس رکن کی فضیلت ضائع کریں گے, ثواب کو ملیا میٹ کریں گے. اس کا احساس افسوس ہے کہ ختم ہو گیا مسلمانوں کے اندر, اس کو دین کا حصہ ہی نہیں سمجھ. نتیجہ یہ کہ حج کے موقع پر جو دھکا پیل نظر آتی ہے وہ ساری اس شریعت کے حکم کو نظر انداز کرنے کا نتیجہ ہے. اس بات کا تہیہ کر لیں کہ چاہے دوسرا کچھ بھی کرے میں اپنی ذات سے کسی کو تکلیف نہیں پہنچا اور اپنی طرف سے اہتمام کروں گا کہ میرے ہاتھ سے, میرے بات سے, میرے قول سے, میرے فعل سے کسی کو ادنا اذیت نہ پہنچے. اس لیے فرمایا لا جدال فی الحج, حج کے اندر کسی کو جدال نہیں, کوئی جدال نہیں کرتا. اللہ تیسری بات فرمائی کہ حج میں کوئی بے حیائی کا کام نہیں. بے حیائی کے بارے میں معنی یہ ہے کہ نہ زبان سے کوئی کلمہ ایسا نکلے جو بے حیائی کا ہو, نہ اپنے عمل سے کوئی ایسا کام ہو جو بے حیائی کے زمرے میں آتا ہو. خاص طور سے اس میں اہتمام ضروری ہے خواتین کے لیے کہ خواتین کو اللہ تبارک و تعالی نے ایک طرف پردے کا حکم دیا ہے, پردے کا حکم دیا ہے, وہ ہر حالت میں ہے, حج کی حالت میں ہو یا حج سے باہر ہو. لیکن حج کی حالت میں یہ پردے کا حکم اور زیادہ مؤکد ہو جاتا ہے کہ اللہ کی ایک عبادت کرنے نکلی ہو اور اگر بے پردگی کا ارتکاب کرو گی تو یہ بے حیائی ہے. اور قرآن نے کہا ہے کہ لا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج, حج میں بے حیائی کی بے حیائی برداشت نہیں. افسوس ہے کہ ہماری بعض بہنیں یہاں تو پردہ کا اہتمام کرتی ہی نہیں, وہاں جا کر بھی بے پردگی کے ایسے ایسے مظاہرے سامنے آتے ہیں کہ انسان ایک مسلمان کی جبین عرق عرق ہو جاتی ہے. اس سے اعتراض کرنا ہے کہ پردے کا اہتمام ہو, پردے کے اہتمام کے ساتھ خواتین باہر نکلے. اور یہاں تک کہا گیا کہ خواتین کے لیے نماز اپنے گھر میں افضل ہے بنسبت مسجد کے, یہاں تک کہ مسجد حرام میں بھی اور مسجد نبوی میں بھی اس کے مقابلے میں افضل یہ ہے کہ اپنے گھر میں پڑھیں. لیکن چونکہ جاتی ہیں ایک ساری عمر میں کبھی ایک مرتبہ جانے کا موقع ملتا ہے, اس واسطے علماء نے کہا ہے کہ بھئی چلو چلی جاؤ اور طواف کی نیت سے چلی جاؤ, جب طواف کرنے جاؤ گی تو ساتھ میں وہاں پر جماعت کے ساتھ نماز بھی پڑھ لینا. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس پر سلام عرض کرنے کی غرض سے جاؤ, نماز کا وقت آ جائے نماز بھی پڑھ لینا. لیکن یہ اس اجازت سے ناجائز فائدہ اٹھانا کہ بے پردہ جائیں, ایسے لباس میں جائیں جو لباس جو ایک مسلمان عورت کے شایع نشان نہیں ہے, تو یہ حج کے ثواب کو ضائع کرنے کے مرادی, ان سے پرہیز کرنے کی ضرورت ہے. تو بھائی یہ تین ہدایتیں قرآن نے دی ہیں, فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. اور یہ وقت اللہ تعالیٰ جو دیا ہے یہ ایک غنیمت وقت ہے, اس کا ایک ایک لمحہ قیمتی ہے. ایک ایک لمحے میں اگر چاہو تو اپنے لیے جنت کے خزانے تیار کر سکتے ہو, اپنے گناہوں کے مغفرت کا سامان کر سکتے ہو. لیکن اللہ تعالیٰ نے وہاں ایک فتنہ بھی پیدا کر دیا ہے, آج کل ایک فتنہ بھی پیدا کر دیا ہے. وہ فتنہ ہے وہاں کے بازار. آدمی جاتا تو ہے حج کے لیے اور بازار میں جب داخل ہوتا ہے تو آنکھیں چکا چوند ہو جاتی ہے, دنیا بھر کی نعمتیں اللہ تعالیٰ نے وہاں لا کر ڈال دی ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ خریداری کرنا کوئی گناہ ہے یا ناجائز ہے, لیکن میں نے یہ دیکھا ہے کہ وہ لوگ جو بڑے بڑے جذبے کے ساتھ گئے حج کو, آخر میں بازاروں کی کشش نے اس درجہ ان کو اپنی طرف مائل کر لیا کہ حرم میں نماز ہو رہی ہے اور وہ دکانوں پر کھڑے ہوئے خریداری کر رہے ہیں.
तो इस अंदाज से और इस पहलू से बचने और बचाने की जरूरत है। इन ऐसे तमाम के साथ आप करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह तबारक व ताला उस हज को एक नई जिंदगी आपके लिए बनाएगा इंशाअल्लाह। दुनिया जब वापस आएंगे तो एक नई जिंदगी लेकर आएंगे, नया जज्बा लेकर आएंगे, नई उमंग लेकर आएंगे। और इसमें भाई हज के काम में क्योंकि बसा अवकात इंसान को पूरी तरह मालूमात नहीं होती, पहली पहली मरतबा जाता है, तो माशाल्लाह यहां पर मालूम हुआ है कि जमीयत तालिबे कुरान की तरफ से जो ये ग्रुप का निजाम है कि सब लोग इज्तिमाई तौर पर इकट्ठे होकर जाते हैं, तो उसमें बड़ी खैर है, बड़ी बरकत है, बड़ी भलाई है। उस निजाम के साथ वाबस्ता होने के नतीजे में आदमी सही तरीके से हज भी कर लेता है, आसानियां भी पैदा होती हैं, एक दूसरे के साथ हमदर्दी और ताबुन का जज्बा भी पैदा होता है। तो अल्लाह तबारक व ताला इसकी तौफीक अता फरमाए तो ये जो इज्तिमाई निजाम है उसमें सहूलत भी है, बरकत भी है, आफियत भी है, एक दूसरे के दुख दर्द का एहसास भी है। अब उसके अंदर उसके जो आदाब और तरीके हैं उन्हीं को समझने के लिए आप हजरात आज यहां पर जमा हुए हैं, तो उसको समझने की कोशिश करें और इस बात का एहतमाम करें कि हज के अंदर एक दूसरे के लिए कुव्वत बाजू बने, एक दूसरे के लिए ईसार और हमदर्दी का मामला करें, क्योंकि जितना जितना किसी मुसलमान भाई के लिए ईसार किया जाएगा उतना ही अल्लाह तबारक व ताला के हां हज मकबूल होगा और उसके बरकात ज्यादा होंगे। थोड़े से दिन हैं, महीना सवा महीना, सारी जिंदगी आदमी जिस तरह गुजारता है तो गुजारता है, लेकिन ये सवा महीना अगर इस तरह गुजार दे कि भाई मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक चलूंगा और अपने मुसलमान भाइयों के लिए ईसार से काम लूंगा, ये इरादा करके जाए, तो इंशाअल्लाह ये हज बड़ा मुबारक है और उसके नतायज दुनिया और आखिरत में बड़े अजीम शान हैं। दिल से दुआ करता हूं कि अल्लाह तबारक व ताला आपके लिए इस हज को मबरूर और मकबूल फरमाए, इसको अपने रिजा के मुताबिक अंजाम देने की तौफीक अता फरमाए, इसको अपने आदाब और शरायत के साथ अंजाम देने की तौफीक अता फरमाए। या अल्लाह अपनी रहमत से, अपने फजल और करम से इस हज को हमारे लिए आसान फरमा दीजिए। या अल्लाह अपनी रहमत से इस हज को अपनी रजा के मुताबिक अंजाम देने की तौफीक अता फरमाइए, अपने हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक अंजाम देने की तौफीक अता फरमाइए। या अल्लाह अपनी रहमत से इस हज के अंदर तमाम आदाब और शरायत को बजा लाने की तौफीक अता फरमाइए। या अल्लाह हर तरह के शर से, हर तरह के गुनाहों से, मासियतों से, मुनकरात से हमारी हिफाजत फरमाइए। या अल्लाह अपनी रहमत से, अपने फजल व करम से जो जो अहकाम आपने अता फरमाए हैं कुरान में या सुन्नत में, अल्लाह उन सब पर अमल करने की तौफीक अता फरमाइए। या अल्लाह हमें दूसरों के लिए तकलीफ का बायस बनने से बचाइए। या अल्लाह दूसरों के लिए राहत रसानी का जरिया बनाइए। या अल्लाह हमको ईसार की तौफीक अता फरमाइए। या अल्लाह हमको हमदर्दी की तौफीक अता फरमाइए। या अल्लाह हमको जाहिरी और बातनी अमराज से नजात अता फरमाइए। या अल्लाह आफियत और सहूलत के साथ इस हज को अंजाम देने की तौफीक अता फरमा दीजिए, इस रास्ते की मुश्किलात को आसान फरमा दीजिए। या अल्लाह और फिर सब इस सफर को अपनी बारगाह में शरफ कबूल अता फरमा दीजिए। या अल्लाह इसको हमारे लिए नई जिंदगी का जरिया बना दीजिए। या अल्लाह इसको हमारे लिए नई जिंदगी का जरिया बना दीजिए जो आपकी रजा के मुताबिक हो। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका मिन खैरि मा सअलका मिन अब्दुका व नबीयुक मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व नऊजु बिका मिन शर्रि मा सअलका मिन अब्दुका व नबीयुक محمد صلى الله عليه وسلم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين امين برحمتك يا ارحم الراحمين گر کملی والے کی رحمت نہ ہوتی
खुदा के हैं प्यारे, खुदा के दुलारे। मोहम्मद जो दुखियों के हामी न होते, मोहम्मद जो दुखियों के हामी न होते, तो हम गम के मारों का क्या हाल होता। नए फूल खिलते न कलियों में है किसी, नए फूल खिलते न कलियों में है किसी, न गुलजार हंसते न गलियां चहकती। मोहम्मद के पसीने की खुशबू न मिलती, मोहम्मद के पसीने की खुशबू न मिलती, तो दिलकश बहारों का क्या लोता। मोहम्मद का जलवा जलवा खुदा का, मोहम्मद का जलवा है जलवा खुदा का, मोहम्मद का पर्दा है पर्दा खुदा का। अगर आप आ जाते पर्दे से बाहर, अगर आप आ जाते पर्दे से बाहर, तो इन चांद तारों का क्या हाल होता। अगर कमली वाले की रहमत ना होता, तो हम बेसहारों का क्या हाल होता। सलाम उस पर कि जिसने बेकसों की दस्तगिरी की, सलाम उस पर कि जिसने बेकसों की दस्तगिरी की, सलाम उस पर कि जिसने बादशाही में फकीरी की, सलाम उस पर कि जिसने बादशाही में फकीरी की, सलाम उस पर कि असरारे मोहब्बत जिसने समझाए, सलाम उस पर कि असरारे मोहब्बत जिसने समझाए, सलाम उस पर कि जिसने जख्म खाकर फूल बरसाए, सलाम उस पर कि जिसने जख्म खाकर फूल बरसाए, सलाम उस पर कि जिसका जिक्र है सारे सहाइफ में, सलाम उस पर कि जिसका जिक्र है सारे सहाइफ में, सलाम उस पर हुआ मजरूह जो बाजार पाइफ में, सलाम उस पर हुआ मजरूह जो बाजार पाइफ में, सलाम उस पर वतन के लोग जिसको तंग करते थे, सलाम उस पर वतन के लोग जिसको तंग करते थे,
सलाम उस पर कि घर वाले भी जिससे जंग करते थे। सलाम उस पर जो सच्चाई की खातिर दुख उठाता था। सलाम उस पर जो सच्चाई की खातिर दुख उठाता था। सलाम उस पर जो भूखा रह के औरों को खिलाता था। सलाम उस पर जो उम्मत के लिए रातों को रोता था। सलाम उस पर जो फर्शे खाक पर जाड़े में सोता था। सलाम उस पर जो फर्शे खाक पर जाड़े में सोता था। सलाम उस पर कि जिसने फजल के मोती बिखेरे हैं। सलाम उस पर बुरों को जिसने फरमाया मेरे हैं। सलाम उस पर कि जिसने चांद को दो टुकड़े फरमाया। सलाम उस पर कि जिसने चांद को दो टुकड़े फरमाया। सलाम उस पर कि जिसके हुक्म से सूरज पलट आया। सलाम उस पर कि जिसके हुक्म से सूरज पलट आया। सलाम उस पर कि जिसके नाम की अवमत पे कट मरना। सलाम उस पर कि जिसके नाम की अजमत पे कट मरना। मुसलमान का यही ईमान यही मकसद यही सेवा। मुसलमान का यही ईमान यही मकसद यही सेवा। सलाम उस जात पर जिसके परेशान हाल दीवाने। सलाम उस जात पर जिसके परेशान हाल दीवाने। सुना सकते हैं अब भी खालिद हैदर के अफसाने। सुना सकते हैं अब भी खालिद हैदर के अफसाने।